कोमल जी, आपके लिए एक प्यार भरा शायरी है, ध्यान से सुनिएगा। कोमल जी, आप बहुत ही कोमल हो, बहुत ही प्यारी हो। भगवान ने आपको बड़ी फुर्सत से बनाया है। भगवान ने आपको बड़ी फुर्सत से बनाया है, वो भी सिर्फ हमारे लिए, सिर्फ हमारे लिए। कोमल जी, ख्याल रखा कीजिए। आई मिस यू मेरी जान, आई मिस यू टू, बहुत सारा लव यू।